गो। वारिसनगर विधानसभा क्षेत्र के समस्त पूज्य गुरुजन, प्रबुद्धजन, अभिभावकगण, जनप्रतिनिधिगण, महिलाएं एवं बहनों तथा प्यारे छोटे छोटे बच्चों, आप सबों के श्री चरणों में कोटि कोटि चरण स्पर्श चरण वंदना। वारिसनगर विधानसभा क्षेत्र की आवाज आपके द्वार तक। दोस्तों, अभी तक आपने देखा नेता नीति बनाता है पर बेकसूर सूली पर चढ़ जाता है। महंगाई का सैलाब आता है, गरीब छोड़ गरीब को मिटाता है। कमजोर को गला दबाकर सिर्फ अपनी तोंद बढ़ाता है। और तो और खुद कार बंगला बनाता है, आवाम को द्वेष में डरवाता है। दिल में कुछ, जुबा पर कुछ दिखाता है। बाद में आपको अपने हाल पर छोड़कर बाद में मुफ्त पेंशन खाता है। इतना ही नहीं, देश देश चारों पहर रट लगाता है पर अंदर से खोखला किए जाता है। बेशर्मी की हदें पार कर वेल एजुकेटेड से छाता पकड़वाता है। और हद तो ये है कि आवाम से हम सब जानते हुए भी 1,000 रुपया, 2,000 रुपया, 500 रुपया में बिकने के लिए तैयार हो जाता है। मेरे प्यारे बंधुओं, मित्रों, भाइयों, अब आप ही बताओ, दोष उसका या आपका? फिर जानता क्यों आंसू बहाता है? जागो, अपने लिए नहीं, अपने पीढ़ी के लिए। यही तो बिहार शिक्षा यात्रा को लेकर हमारा संकल्प भारत भ्रमण शिक्षा यात्रा के माध्यम से आप सबको समझाना चाहता हूं। धन्यवाद। आपका दास अभिनव राज। जय बिहार, जय भारत। धन्यवाद।